बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट बड़ गोटाई शक्तिशाली होउछि बात्या विपर्यय समुद्र रे बड़ गोटाउछि अति भीषण बात्या विपर्यय आ राज्य रे एपटे कालबैशाखी नहीं एसबू जिला को सतर्क सूचना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाथी तो निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे बड़ गोटाउछि अति भीषण बात्या विपर्यय पूर्व केंद्रीय अरब सागर रे क्रमशः घनीभूत हेबार लागिछि बात्या विपर्यय भारतीय पाणीपाग विभागर लाटेस्ट अपडेट अनुसार विपर्यय एबे गोवा ठारू 840 किलोमीटर मुंबई ठारू 870 किलोमीटर दूर में केन्द्रीभूत होइछे तेबे आसंता 36 घंटा मध्य यह आउरी अधिक घनीभूत हेबार संभावना रही तेबे अधिक घनीभूत होई आगामी 2 ରୁ 3 दिन मध्य उत्तर उत्तर पश्चिम दिग को गति करिपारे बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि तेबे लक्षद्वीप कर्णाटक गोवा और महाराष्ट्र रे बात्या विपर्ययर प्रभाव देखा मिल पारे प्रबल वर्षा और जोरे पवन बहिबा नहीं एही सब अंचल को पाणीपाग विभाग चेतावनी जारी करिछि आज केंद्रीय अरब सागर में पवन बेग घंटा प्रति 145 ରୁ 155 किलोमीटर रही पारे यह घंटा प्रति 170 किलोमीटर मध्य पहुंची पारे तेबे आज राति पवन बेग वृद्धि पाइब घंटा प्रति 145 ରୁ 155 किलोमीटर रही पारे क्रमशः यह घंटा प्रति 170 किलोमीटर मध्य पहुंची पारे किछि समय पवन झटका 180 ରୁ 190 डेई पारे आसंता काली ठारू पवन बेग बढ़िबा सहित घंटा प्रति 155 ରୁ 160 किलोमीटर रही पारे पवन बेग क्रमशः यह घंटा प्रति 180 ରୁ 190 डेई पारे मत्स्यजीवी को समुद्र मध्य को न जावाको परामर्श दिया जाइछे बर्तमान विपर्यय केउठी लैंडफॉल करिबो बर्तमान सुधा यह स्पष्ट होई नथिबा बेले पाकिस्तान रे यह लैंडफॉल करिपारे बोली आशंका कर जाउछि विपर्यय यह बांग्लादेश द्वारा नामकरण कर जाइछि आ सपटे आसंता 3 दिन पर्यंत भयंकर कालबैशाखी नहीं मयूरभंज सुंदरगढ़ बालेश्वर केन्दुझर जाजपुर भद्रक कटक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति कलाहांडी गंधमाल और नुआपड़ा जिला को सतर्क सूचना जारी कर जाइछि एही स्थान में घड़घड़ी सह वज्रपात होबार संभावना रही बोली भारतीय पाणीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर आकलन कर जाइछे याकु दृष्टि रखी एही समस्त जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछे आ सेपटे ट्विन सिटी भुवनेश्वर और कटक सतर्क सूचना जारी कर जाइछे एही समय वज्रपात झड़ बात्या नहीं संभावना